अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हिकमत यूनानी। हकीम जाकिर हुसैन, इंडिया यूपी से। दोस्तों, हम आज आपको बता रहे हैं एक मुजर्रब नुस्खा खांसी के लिए। फेफड़ों में मलगम जमी हो, किसी भी तरह की खांसी हो, मलगमी खांसी हो, बहुत पुरानी खांसी हो और आराम ना मिल रहा हो, तो उसके लिए हम आपको एक बहुत ही बेहतरीन मुजर्रब नुस्खा देने जा रहे हैं। सभी भाई आजमाएं और फ़ायदा उठाएं। ये बहुत ही छोटी सी और आसान नुस्खा है, जो भी बनाएगा इंशाअल्लाह फ़ायदा उठाएगा। नुस्खा बताने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि हमारे YouTube चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बटन को भी प्रेस कर दें, जिससे नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों, सब्सक्राइब करने के लिए जो नीचे सब्सक्राइबर का बटन है वो लाल नहीं होना चाहिए। काला है तो आपने सब्सक्राइब कर दिया है, अगर लाल है तो उसको सब्सक्राइब कर दे। तो दोस्तों, चलते हैं हम नुस्खे की तरफ। आपको सबसे पहले लेना है फिल दराज, यानी कि पीपल, मग पीपल, मगा भी कहते हैं इसको। ये लेनी है आपको। और मिर्च सिया, काली मिर्च कहते हैं इसको। ये दोनों हम वजन पाउडर लेना है। बिल्कुल सफूफ अच्छी तरह मिसले गुबार कर ले और इसको आप शहद में मिलाकर सुबह शाम 500 mg का कैप्सूल भरे, या ऐसे ही ले, या शहद में भी मिलाकर ले सकते हैं। तो आप कुछ दिन में देखेंगे आपकी छाती में जितना भी जमा हुआ मलगम है, सांस सही से नहीं आ रहा है, ठीक नहीं आ रहा है, दमे की शिकायत है, मलगम कफ यानी कि फेफड़ों में, श्वास नली में जमा हुआ है, तो उसके लिए ये बहुत ही बेहतरीन और मुजर्रब है। जो भी भाई आजमाएगा फ़ायदा उठाएगा। जो हमारे गांव में होते हैं, जो गरीब पेशेंट होते हैं, गरीब मरीज़ होते हैं, गरीब होते हैं, वे डॉक्टर तक भी नहीं जा पाते, तो उनके लिए बहुत ही बेहतरीन है। आप काली मिर्च और पीपल दोनों को हम वजन सफूफ बनाएं और इसे 1-1 ग्राम सुबह दोपहर शाम शहद में मिलाकर चाटें, तो इंशाल्लाह आप देखेंगे बहुत ही जल्द आपको आराम मिलेगा, फ़ायदा मिलेगा। और मलगम, जो बलगम हैं, जो अंदर जमा है, वो सभी खारिज होकर बिल्कुल बहुत अच्छी तरह से फेफड़े साफ़ और स्वस्थ हो जाएंगे। तो आप सभी आजमाएं और फ़ायदा उठाएं। अगर आपको ये छोटा सा हमारा नुस्खा अच्छा लगे तो हमारी वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो इसी के साथ हम चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू।